Right now, ladies and gentlemen, it's time for some fun, some music, some poetry with our next person joining in. So before we welcome him, let me introduce myself. Hi, my name is Preeti Katpal. I'm an anchor from Mumbai, the city of dreams. And with me today is going to be a very, very talented poet. So all you poetry lovers, brace yourself, because I'm going to invite a very renowned and popular Yaya Bhotwala. And we're going to hear some poetry today. We're going to have some gupshup. And as we said, this is chai time. So grab your cups of chai and let's get ready for the conversations with Yaya Bhotwala, a very renowned poet and poetry. Well, here he is. Great, I'm great. Yeah. Aap batao kaise ho? Tell us about your quarantine. How is your lockdown going on? Lockdown, I think it's in a much better space for me. Matlab, sabse pehle jab announce hua toh, there was a lot of chaos in the head ki yaar kaise manage hoga, how do you like stay inside the house for like such a long duration. But I think I found my peace with work that I found, like writing work, then ghar mein thoda kaam dhoond liya, kuch nahi activities seekh li. So like baithe baithe bahut kuch seekh liya maine, and I think that helped me, like till now it's helping me. Wow. So you are utilizing your time by writing poetry. Aur hamare saath aaj hai bahut sare poetry lovers bhi maujood hai. So please tell us about your journey. How did you get into this career? Bahut accidental story actually meri. So I basically am a performer. Main college se like I've been in theater and stuff. Like main hamesha acting aur ye sab karta rehta tha. And then when I graduated, so आप realize करते हो कि like आप college के तो hero बन सकते हो, पर बाहर की दुनिया में hero बनना थोड़ा मुश्किल है. So like I had to like I was doing a job and stuff. और like there was this unsatisfaction somewhere in the head. But फिर मेरा एक acquaintance था, he took me for this open mic in this cafe जहाँ पर poetry हो रही थी. और मैंने बस इतना देखा कि एक stage है, एक mic है और audience है. तो हमें बस चढ़कर परफॉर्म करना है. सो लाइक सिंस देन आई स्टार्टेड राइटिंग कपलेट्स, आई स्टार्टेड राइटिंग समथिंग और द अदर, एंड आई जस्ट गो एवरी मंडे एंड आई परफॉर्म. तो समवेयर कहीं ना कहीं उसकी वजह से वो एक पोएट वाला टैग मिल गया. एंड देन दिस वीडियो कल्चर केम इन, जहाँ पर लोग वीडियोज बनाते थे, एंड देन दे आस्क्ड मी इफ वी कैन शूट अ वीडियो विद यू फॉर आवर चैनल. एंड आई थिंक दैट जस्ट चेंज्ड एवरीथिंग, दैट चेंज्ड द गेम फॉर मी. लाइक So were you never nervous कि आप बचपन से ही poetry में interested थे and you were performing in front of people? नहीं यार, मैं बचपन से बिल्कुल poetry में, मतलब I think till my 15th, मतलब जब graduate होते थे ना, तब तक तो मैंने poets पढ़े भी नहीं थे. मतलब थोड़े बहुत जैसे school में पता थे, Robert Frost ये सभी हमें पता थे, Rudyard Kipling. इनके अलावा तो ज्यादा पढ़ा ही नहीं था, क्योंकि कभी ऐसे सोचा ही नहीं कि यहाँ पे करियर बनाना है लाइफ में. But suddenly one day when things just shot up with that one video, I think एक तरीके से responsibility भी आ जाती है कि अगर आप एक field में enter करते हो तो आपको उस field का knowledge भी होना चाहिए. तो फिर मैं ज़्यादा पढ़ने लगता. So yeah, but nervousness मतलब होती है, बहुत ज़्यादा nervousness होती है. But I think that is the boost, क्योंकि जितनी nervousness होती है ना, उतना ही मुझे पता चलता है कि हाँ मुझे कितना प्यार है मेरे काम से. अगर जिस दिन मुझे ऐसा लगने लगा कि हाँ इट्स जस्ट एन अदर थिंग, इट विल नॉट बी दैट स्पेशल फॉर मी एज इट इज राइट नाउ. सो व्हिच इज योर फेवरेट पोएट्री, रीड योर ओन और किसी और की, कौन सी आपकी फेवरेट पोएट्री? बहुत सारी पोएम्स है वैसे. एक पोएम जो मुझे याद आती है वो है हताशा से एक आदमी. बहुत ही छोटी सी पोएम है, मतलब लेजिट चार छह लाइन की पोएम है ये, बट इतना बड़ा मैसेज है उसके अंदर कि आप दंग रह जाते हो. उसके अलावा रुडियार्ड किपलिंग की कुछ कविता है, रूडी फ्रांसिस्को करके एक बहुत मशहूर स्पोकन वर्ड आर्टिस्ट है, फिर हमारे सर्किट में काफी आर्टिस्ट है. सो हाँ, बहुत सारे आर्टिस्ट है टू हुम आई लुक अप टू एंड लव देयर वर्क. So, आज हमारे इतने सारे व्यूअर्स, I mean, आपके इतने सारे फैंस यहाँ पर हैं, वो वेट कर रहे हैं एक प्यारी सी कविता सुनने के लिए.
देखते कौन सी मतलब आई थिंक दे आस्क लाइक दे आर रिकमेंडिंग सम पोएम्स दैट दे वांट टू हियर लेट्स सी मैं लिखूंगा तेरे बारे में यस सो आई थिंक दिस वन इज प्रीटी स्पेशल फॉर मी क्योंकि हम प्यार में ना बहुत कस्मे वादे बड़े बड़े लिखते हैं इवन एज राइटर्स बट आई थिंक दिस वन इज द क्लोजेस्ट टू रियलिटी फॉर मी मतलब इसके मेटाफर्स भी काफी रियल बेस्ड है तो मुझे ऐसा लगता है कि ये बहुत ज्यादा ऑनेस्ट है मेरे लिए सो इट गोज लाइक अगर तू करे वादा साथ रहने का तो मैं लिखूंगा तेरे बारे में नहीं लिखूंगा तेरे आंखों के बारे में जिनमें डूबने का मन करता है या तेरे होठों के बारे में जिन्हें चूमने का मन करता है या तेरी जुल्फों के बारे में जिनमें उलझने का मन करता है क्योंकि नहीं लिखता मैं उन चीजों के बारे में जो ढल जाती है मैं लिखूंगा तो तेरे पागलपन के बारे में तेरे झल्लेपन के बारे में ये जो तू मजाक मजाक में मुझे हल्के से मारते हुए मुस्कुराती उसके बारे में कभी कभी दिन बचा मेरे कंधे पे सर रख के रो जाती उसके बारे में मैं लिखूंगा कि सांसों के बीच की जो घुटन होती है वैसी लगती है मुझे जिंदगी तेरे बिन मकते बिन गजल सी अधूरी लगती है मुझे कहानी अपनी तेरे बिन एक ख्वाब जो सालों साल तक जगाए रखता है वैसा असर है तेरे जीवन का मैं लिखूंगा कि तू वो घर है जहां पे ठहरने का इरादा एक बंजारा भी रखता है और तो वो किनारा है जिसके कदमों पर गिरने के लिए लहरें उठा देती मैं लिखूंगा कि तेरे बदन की हर करवट को मैंने अपनी उंगलियों से याद किया और तेरे आंखों के बीच का फासला मैंने अपने होठों से नापा मैं लिखूंगा कि तेरे बारे में लिख लिख के मैंने लिखना सीखा और मैं कितना लिखूंगा कि बढ़ने वाला तुझसे मोहब्बत कर बैठेगा तेरी छवि बनाकर अपने दिल में बसा कर रखेगा और जब भी इबादत में अपना सर झुकाएगा तो तुझे पाने की दुआएं मांगेगा वेरी ब्यूटिफुल सो ये पोएट्री कहाँ से इंस्पायर हुई डिड यू फॉल इन लव या क्या कहानी है मुझे लगता है हर कविता का मतलब लाइक द बैक स्टोरी इज ऑलवेज कि कुछ ना कुछ तो हुआ है जैसे मेरे साथ इश्क भी हुआ है मेरे साथ दिल भी टूटा है और दोनों का मिश्रण बन के ये बना है तो I think every story has, like every poem, every story has a backstory, and I think exploring that is also beautiful. Wow. So, यहाँ पर बहुत सारे comments आ रहे हैं किसी ने पूछा आपकी girlfriend के बारे में भी शुरू में आपने पूछ लिया था वो भी नहीं यार okay guys you have to follow him and ask him personally यहाँ वो नहीं बताएं उसकी खुशी में एज अ सेलिब्रेशन आई एम पोस्टिंग अ न्यू पीस सो इट्स कॉल्ड मैं यहाँ तुम्बा और मुझे ऐसा लग रहा है डिजिटल टाइम पीरियड के हिसाब से जो हम चल रहे हैं बहुत सही पीस है मैं यहाँ तो एंड उसके अलावा देयर इज अ पॉडकास्ट दैट आई एम वर्किंग ऑन व्हिच इज सून टू रिलीज बाय द एंड ऑफ दिस मंथ वी आर ट्राइंग तो वो बेसिकली इट्स कॉल्ड यूथफुली योर्स एंड इट फोकसेस ऑन द मतलब एज यूथ हम काफी मैच्योर हो चुके हैं हमारी जिंदगी में बट एट द सेम टाइम देयर आर दी सर्टेन इश्यूज जहां पर हम बहुत ही कंफ्यूज रहते हैं हमारी जिंदगी में तो पॉडकास्ट उन्हीं मुद्दों पे बात करने की कोशिश करेगा I can't wait to hear it. All the viewers out here in Bath will be following PJ and yes, we're waiting for the podcast. Can't hear it. Can't wait to hear it. Okay, so आपने lockdown में कोई नई चीज try की except writing? Did you try something like cooking या कुछ अलग किया? मैं basically Like, मुझे कुकिंग का कीड़ा तो बहुत पहले से था बट ऐसा मौका नहीं मिलता था like, हमेशा ऐसे लगता था कि कल कर लूंगा बट अभी लॉकडाउन हो गया तो आई वाज लाइक अभी कर ही लेते सो लाइक वन डे आई वाज विद माय मॉम एंड मैं सबसे पहले जो फर्स्ट वीक था क्योंकि माँ हमेशा लाड से रखती है ना तो माँ सब्जी काट काट के दे रही थी कि तो ठीक है सिर्फ तेल डालना सब्जी उसमें डाल देना ऐसा मिक्स करना ऐसे ज्यादा काम नहीं करने दिया मुझे फिर अगले हफ्ते से फिर उन्होंने कहा ठीक है तुम सब्जी भी काटो लाइक धीरे धीरे करो तुम करो बेटा आत्मनिर्भर ये शब्द सही दे दिया और क्या कोशिश
झाड़ू पोछा भी किया? बिल्कुल किया, मैंने पोछा नहीं किया, मैंने झाड़ू किया, पोछा मेरी बहन कर रही थी, बट वो भी मतलब मैंने दो तीन दिन किया, मतलब झूठ के बोलूं 2-3 दिन ही किया मैंने, ज्यादातर तो मैं रोज सिर्फ खाना ही बना रहा था और बर्तन मांज रहा था, दैट वाज द बेस्ट। मल्टी टैलेंटेड सौरभ बोगिया इज सीन, कैन यू रिसाइट प्लीज, तुम बड़ी चल और भी ऊपर बहुत सारे रिक्वेस्ट आए थे, सो आर यू रेडी फॉर वन मोर पोएट्री? कौन सी कर सकते हैं, एक्चुअली 2 लाइनर्स सुना देता हूँ, जैसे मैं 2-2 लाइनर भी लिखता हूँ तो वो सुना देता हूँ मैं। सो आई आल्सो आई गो बाय द पेन नेम अल्फाज बेसिकली, तो उसमें 2 लाइन कुछ ऐसी लिखी थी कि अकड़ के आसमां से जब औकात की जमीन पे गिरोगे तो दोनों की इज्जत करना सीख जाओगे। मेरे लिए जो मेरा फेवरेट स्पेस है इज व्हाटएवर आई एम करंटली फीलिंग, मतलब अगर आज मैं जिंदगी को बहुत पॉजिटिवली देख रहा हूँ तो आज मैं सिर्फ जिंदगी को पॉजिटिवली निचोड़ कर कागज पर डाल देना चाहता हूँ, क्योंकि वो मेरा ऑनेस्ट डे है। फिर जिस दिन मैं प्यार में बहुत ज्यादा हूँ तो फिर प्यार उस दिन मेरा फेवरेट टॉपिक बन जाता है, तो आई थिंक इट ऑल डिपेंड्स ऑन द फैक्ट कि हाउ आई फील एवरी डे, हाउ यू फील, सो टेल मी वन थिंग दैट यू वुड लाइक टू चेंज अबाउट दिस वर्ल्ड। यार सच बताओ तो काफी सारी चीजें है, बट जो एक दो मेजर चीज मुझे लगती है वो ये है कि हम कहीं ना कहीं ज्यादा मतलबी हो गए, मतलब देखो एज ह्यूमंस तो हम ग्रीडी है ही, हमें वो थोड़ा सेल्फिशनेस रहेगा ही, बट इतना नहीं होना चाहिए जहां हम किसी और का नुकसान करते और हमें पछतावा भी ना हो, बुरा भी ना लगे। आई थिंक वी बिकम सो सेल्फ सेंटर्ड, वो कहते हैं ना कि हमने खुद को अपनी कहानी का ऐसा हीरो बना दिया ना कि हम बाकी सबको सिर्फ साइड कैरेक्टर्स की तरह ट्रीट करते हैं, तो हम उनको अगर कैसे भी ट्रीट करें ना हमें ऐसा बुरा नहीं लगता कि हाँ ठीक है साइड कैरेक्टर थी ना, मैं हीरो मैं जीतना चाहिए। मुझे ऐसा लगता है देयर इज अ लॉट ऑफ रिस्पेक्ट दैट नीड्स टू बी गिवन टू पीपल फॉर द शियर स्ट्रगल दैट दे गो थ्रू। सो व्हाट इंस्पायर्स यू टू राइट पोएट्री? एवरी डे समथिंग डिफरेंट, मतलब आई थिंक एज the strongest thing that we have as artists is our observation skills. तो जिस दिन हम कुछ observe कर लेते हैं, जैसे मैं अगर observe करता हूँ किसी पेड़ से पत्ते गिर रहे, तो कहीं ना कहीं वो मेरे लिए कविता का हिस्सा बन जाती है, मतलब मैं ढूंढता हूँ कि इसको मैं कविता में कैसे डाल सकता हूँ इस फीलिंग को, और फिर जो एक इंटरनल इमोशन रहता है, जैसे मैंने कहा कि हर रोज आपका इंटरनल इमोशन बहुत अलग रहता है, तो वो इंटरनल इमोशन ही मेरा इंस्पिरेशन है, क्योंकि एज अ पर्सन आई एम नॉट वेरी एक्सप्रेसिव, लाइक मैं बहुत ज्यादा बात नहीं कर पाता, तो राइटिंग इज माय फॉर्म ऑफ एक्सप्रेशन, राइटिंग इज वेयर आई एम एबल टू बी ऑनेस्ट एंड आई एम एबल टू लेट गो। व्यूअर्स आर पुटिंग इन कमेंट्स आपको एज रिटन, यू आर माय इंस्पिरेशन ब्रो, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। There's also one more question, which is, do you have a muse? Do I have a muse? The world is my muse. The world is my muse. Everything and anything about the world is my muse. अच्छा एक सवाल मेरे मन में आता है that how did your parents react to poetry profession की तरह and not just hobby की तरह choose किया? Did they support you or did I think my parents have always been supportive about the fact, like even when they couldn't understand what is happening, they would still be supportive ke chalo theek hai tum khush to ho na, matlab continue. I still remember when I started with the open mics, so it was just the fact ke matlab main open mics pe perform karta tha and I was also working, so my mom would just be like ke acha theek hai tujhe matlab ek din khushi mil rahi hai na, matlab just doing those open mics, so do it. I think they've always been supportive. Of course,
बिकॉज वी आर फ्रॉम दी प्रीवियस जनरेशन, तो यूट्यूब ये सब मुझे थोड़ा समझना, तो शुरुआत में ऐसा था कि मतलब इससे करियर कैसा बनता है, हाउ डू यू मेक अ करियर आउट ऑफ अ यूट्यूब चैनल और योर वीडियोस और दीस व्यूज. तो मुझे लगता है कि देम जस्ट बीइंग पेशेंट एंड एक्सेप्टिंग व्हाट आई लव हैज मेड द डिफरेंस फॉर मी. Audience is asking various questions. Surbhi is asking, give us some tips for writing. I think this is an important question for all the upcoming poets. आप क्या tips देना चाहोगे? मैं हमेशा यही कहता हूँ कि आपके काम के लिए दो तीन चीजें ही बहुत जरूरी है. एक कि it comes from an honest space. मतलब आप जितनी ईमानदारी से लिखोगे ना, फिर वो matter नहीं करता कि आपने कितने metaphors भरे, जब तक आपने उसमें ईमानदारी रखी. क्योंकि जहां पर आपने ईमानदारी हटा दी और आपने कहा कि चलो ठीक है ये टॉपिक ट्रेंड हो रहा है या ऐसी बातें दुनिया को पसंद आ रही है तो मैं यही बातें करता हूँ, तो कहीं ना कहीं आप बेईमानी कर रहे हो अपने काम से. फिर वो काम चाहे कितना ही मशहूर हो जाए, आपको कभी खुश नहीं कर पाएगा वो काम. उसके अलावा आई सजेस्ट, बिकॉज आई लर्नड दिस प्रीटी लेट इन माई लाइफ, कीप रीडिंग. मतलब पढ़ते रहिए, क्योंकि क्या होता है कि पढ़ने से आपकी वोकैब भी सुधरती है, आप दुनिया में मतलब लोग किस तरीके से क्या क्या सोचते हैं वो भी आपको समझ आता है कि जैसे एक इमारत को देखकर लोग क्या क्या कह सकते हैं. जैसे जावेद साहब ने एक कविता में ऐसा कहा था कि इमारत इतनी ऊंची है कि सूरज उसके पीछे छुप जाता है, तो मतलब इस इमारत ने मेरे सूरज को देखने का हक मुझसे छीन लिया. लाइक ये एक तरीका है देखने का इमारत को. फिर जैसे एक रमनीक सिंह करके एक हमारे पोएट है हमारे सर्किट में, वो इमारत को एक अलग तरीके से पोर्ट्रे करते हैं. तो यू रियलाइज देर आर मल्टीपल वेज ऑफ लुकिंग एट द सेम थिंग एंड दैट ओनली यू लर्न विथ रीडिंग. और उसके अलावा आई थिंक जस्ट राइट व्हाट यू फील इनसाइड. मतलब जो आपका इमोशनल स्पॉट है ना, अगर आपको प्यार पे लिखना है प्यार पे लिखिए, अगर आपको सोसाइटी के बारे में लिखना है सोसाइटी के बारे में लिखिए, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि हमारे देश में कुछ गलत हो रहा है तो उसके बारे में लिखिए. डरिए मत कि आपकी लिखाई को किस तरीके से परसीव किया जाएगा, और हमेशा इस रीजन से मत लिखिए कि आपको ये लोगों को दुनिया को दिखाना है. हम जब कुछ बनाते हैं वो हमेशा दिखावे के आइडिया से नहीं है, इट्स ऑल्सो फ्रॉम द पर्सपेक्टिव दैट आई शुड फील फ्री. आई शुड फील फ्री कि जब मैं लिख दूं तो मुझे ऐसा लगना चाहिए कि हाँ कुछ बोझ कम हुआ है मेरे दिल से. So I hope all the upcoming poets and people are wanting to become poets, आपको ये जरूर help करेंगे. Supriya is asking, please ask about his first ever interview. So tell us, आपका पहला interview कब हुआ, कैसा हुआ? And I want to know ये बड़ी सी मुस्कुराहट के पीछे कुछ कहानी है क्या? So first interviews are always special. तो basically like video और ये सब तो just boom हुआ था. तो at that time I was working in a radio brand and Supriya here is an RJ basically. तो she was my first interview. Yes. And तो I still remember that जब मैं studio में गया था, like because I was a morning show producer in the company. So I used to always go to the, like go for the show with the perspective ki haan matlab I have to prepare things and then the jock will come and he will talk. But this was the first switch jahan par I was going to the mic and I was going to talk. So it was very wow. special and it was way too funny. Matlab bahut bahut funny cheeze ho gayi thi us din. हम लोग एक टीजर वीडियो बना रहे थे, उस टीजर वीडियो को बनाने के चक्कर में हम लोग ने हमारा 10-15 मिनट उड़ा दिया. आई थिंक इट डैम फन. आई थिंक बहुत मजा आया था. वेल आई वांट टू सी दैट वीडियो इफ इट इज अवेलेबल समवेयर. आई होप नॉट. ओके, देयर इज अनदर क्वेश्चन व्हिच इज अबाउट व्हाट आर योर फ्यूचर प्लान्स. माय फ्यूचर प्लान्स, यार ये बताओ, वो स्कूल वाला सवाल होता है ना, where do you see yourself in 5 years? In the next 5 years, yeah. Future plans बस ये है कि I want to see myself acting in on stage, in films, in web series. मतलब ये हमेशा से मेरा motive है, तो मैं हमेशा उसी को अपना goal बनाकर चलता हूँ.
बट मैं कभी ये फॉर श्योर नहीं बता सकता कि ये कितने सालों में हो जाएगा, क्योंकि मुझे लगता है लाइफ काफी अनप्रेडिक्टेबल है. मैं ये नहीं कह सकता कि तुम देखना अगले साल तक तो मैं करके दिखा दूंगा. आई कैन ओनली वर्क टूवर्ड्स माई गोल एंड आई कैन हैव द फैक्ट कि मतलब जितना जल्दी बना सकूं उतना जल्दी मैं कर लूंगा वो. बट आई नो इट विल टेक अ वाइल एंड आई एम स्टिल वर्किंग ऑन इट. उसके अलावा ये जो फील्ड से मैं जुड़ा हूँ फ्रॉम पोइट्री, आई विश टू टेक इट ऑन अ डिफरेंट लेवल. आई वॉन्ट टू एक्सपेरिमेंट विद इट अ लॉट. मुझे पता है कि इट स्टिल हैज अ लॉट ऑफ स्कोप देन इट ऑलरेडी हैज राइट नाउ एंड आई डेफिनेटली सी इट ग्रोइंग इन द कमिंग इयर्स. सौरभ हो गया रात. डू यू प्लान टू डू अ कवि सम्मेलन अगेन? भाई अभी ये जरा खत्म होने दो लॉकडाउन, मतलब उसके बाद सब बनाते, देखते हैं कब तक चल रहा है ये. मैं मतलब प्लान बनाते बैठ रहा हूँ बट मुझे नहीं लग रहा कुछ ऐसे एक आध दो महीने में एग्जीक्यूट होने वाला है. बट एज सून एज थिंग्स रिज्यूम आई थिंक वील हैव अ लॉट ऑफ प्लान्स टू एग्जीक्यूट. Okay, so we have 5 more minutes. So I'm going to ask one last question. There are lots of questions by viewers. So, दोस्तों अगर आपके पास बहुत सारे सवाल हैं जिनका आप आंसर बहुत मतलब चाहते ही हैं, तो प्लीज आप याया को फॉलो कीजिए एंड उनके प्रोफाइल पर ये क्वेश्चंस आप लिख सकते हैं. तो माय लास्ट क्वेश्चन टू यू फॉर दिस सेशन. ऑल द समवन सेड आरजी इज सेइंग ओएमजी शी इज सो ब्यूटीफुल. हु इज सेइंग दैट? देयर इज समवन इन द कमेंट सेक्शन दैट ट्रू आल्सो. Okay, so there are questions like any plans for publishing your poetry book? Oh, there are lots of questions. Oh my God. So I'm going to take this as the last. As, मुझे नहीं लगता मुझे अभी किताब छापनी है. I think I still am not in that space where I want to publish a book because I feel that there is a lot more that I need to learn. There is a lot more that has to go into write a book. So I think not so soon, but inshallah definitely kal kisi din. Okay, so आपके प्रोफाइल में बहुत ही मतलब भारी कोट बोलते हैं ना, बहुत ही वजनदार एक सेंटेंस है. मेरे अंदर का कवि से रिलेटेड कोई एक सेंटेंस है. Can you remember? Can you tell us about that? So my bio goes like मेरा अंदर का कलाकार मेरे ख्वाबों और मेरे हकीकत के बीच जूझता रहता है. तो बेसिकली द पॉइंट बीइंग के एज एन आर्टिस्ट आई फील आई एम ऑलवेज टोन बिटवीन द रियलिटी दैट आई हैव टू बिलीव इन दैट आई हैव टू सी एंड द ड्रीम्स दैट आई हैव. मुझे ऐसा लगता है कि मेरे सपने मेरे हकीकत से बहुत बड़े, तो कहीं ना कहीं उन दोनों को मिलाने के चक्कर में मैं बीच में खड़ा हूँ. और मुझे आई थिंक ये लगता है कि ये सबसे मुश्किल जगह है जहाँ पर एक इंसान रहता है, क्योंकि एक हाथ में उसने पकड़ा है हकीकत जहाँ पर लोग कहते रहते हैं सारी चीजें नामुमकिन है, और दूसरी जगह पर है ख्वाब जो कहता है कि तू कोशिश तो करके देख सब कुछ मुमकिन है. तो आई थिंक उन दोनों को जोड़ने की कोशिश है मेरा सच. Okay, so